कैसा लग रहा है चुटकी बेटा गाड़ी चलाने में? पापा बहुत ही मजा आ रही है। भिखारी कहीं का गाड़ी लेने का औकात नहीं है। हटाओ अपने बेटे को मेरे गाड़ी से। सॉरी पापा, मुझे आपको गाड़ी चढ़ाने के लिए जिद नहीं करना चाहिए था। चलो घर। नहीं, मैं अपने बेटे का सपना पूरा नहीं कर सकता। कैसा बाप हूँ? उस राजू साले के गाड़ी से खतरनाक गाड़ी बनाकर बदला जरूर लूंगा, चाहे इसके लिए मुझे दिन रात मेहनत क्यों ना करना पड़े। अभी तो आपको ये गाड़ी बड़ा जैसा लग रहा होगा, पर यकीन मानिए ऐसा गाड़ी बना डालूंगा कि देख के तंग रह जाओगे। बस प्लीज आप भी अपने पापा से मेरी बेटी की तरह प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। तो ये रहा मेरी बेटी का सपनों वाला गाड़ी। वाह पापा, मजा आ रही है। सभी लोग लाइक सब्सक्राइब करेंगे।